भाई इस वक्त मैं जो है वो लाल किला रेस्टोरेंट में मौजूद हूँ डिज़र्ट कॉर्नर के ऊपर। और बहुत ही अमेजिंग किस्म के डिज़र्ट जो है मुझे यहाँ नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे डिफरेंट वैरायटी जो है वो कप केक्स की और पेस्ट्रीज़ की डिफरेंट वैरायटी मौजूद है। ये आप पिंक कलर के जो है वो कप केक की पिंक टॉपिंग के साथ देख सकते हैं। पुडिंग मौजूद है, पाकिस्तानी हलवा जो है जो नाश्ते में नॉर्मली सर्व होता है, सूजी हलवा, वो भी यहाँ पे जो है मौजूद है। उसके अलावा अगर बात करें तो यहाँ पे गरम गुलाब जामुन जो कि मेरे फेवरेट हैं वो मौजूद हैं। उसके बाद बच्चों के लिए जो है वो जेली मौजूद है, खीर मौजूद है, चॉकलेट मून्स, और ये कस्टर्ड की जो है वो भी सर्व किया गया है। अब मेरे से रहा नहीं जा रहा, मैं पहले जो है उसको ट्राई कर लूँ, फिर आपको कंप्लीट वीडियो इसका जो है वो टेस्ट बताएंगे।